आजकल लीक्स और रूमर से ये सुनने में आ रहा है कि नोकिया N75 आ सकता है। वो कीपैड वाला नहीं, इस बार होने वाला है 5G बड़ा स्क्रीन वाला स्मार्टफोन। कहा जा रहा है इस स्मार्टफोन के अंदर 200 मेगापिक्सल्स की प्राइमरी कैमरा सेंसर हो सकती है, बाकी 3 कैमरा स्मार्टफोन के अंदर हो सकती है, पर 48 मेगापिक्सल्स की सेल्फी स्नैपर भी दी जाएगी और गेमिंग एक्सपीरियंस एकदम नेक्स्ट लेवल की हो सकती है। क्या आप लोग अभी भी नोकिया की स्मार्टफोन यूज करना चाहते हो? क्या नोकिया ऐसा एक स्मार्टफोन लेकर आएगा? तो क्या आप लोग परचेज करना चाहते हो? मेरे को चैट सेक्शन में बता सकते हो।